કૃષ્ણા, કેમ છો બધા? આપણે જઈ રહ્યા છીએ ગોવા, અને ગોવાની ટ્રીપ આ વખતે બહુ સરસ થઈ રહેવાની છે. ન્યૂ યર્સના મારા સ્ટાફને મળવા, પ્લસ મારા ઇન્વેસ્ટરને મળવા, પ્લસ આપણે આ વખતે જઈ રહ્યા છીએ મોપા એરપોર્ટ. મોપા ગોવાનું નવું એરપોર્ટ છે, અને ડાબોલિયમ સાઉથ ગોવામાં જૂનું એરપોર્ટ હતું, અને મોપા જસ્ટ સ્ટાર્ટ થયું છે. તો આ વખતે આપણે પહેલી ફ્લાઇટ લઈ રહ્યા છીએ અક્ષરા એરની, જે મારા ફેવરેટ રાકેશ ઝુંઝુનવાલાની છે. તો એ બી મારા માટે ફર્સ્ટ ટાઈમ એક્સપિરિયન્સ છે. પ્લસ મોપા એરપોર્ટ ગોવામાં છે, જે નોર્થ ગોવામાં છે, અને લોકો ફરવા નોર્થ ગોવામાં જ આવતા હોય છે. તો નોર્થ ગોવા માટે એકદમ સરસ નવું એરપોર્ટનું ઉદ્ઘાટન થયું છે. તો ચલો આપણે આજે જોઈએ કે મોપા એરપોર્ટ કેટલું કેવું પડે છે, નજીક પડે છે, બાઘા કલંગૂટને બધા રહેતા હોય અને મોપા એરપોર્ટ ઉતરશે તો કેવું પડશે. અને આપણે અત્યારના મુંબઈ એરપોર્ટ પર જઈ રહ્યા છે, અને આગળ પછી જોઈએ. અને મારા ગોવામાં ઘણા બધા વેન્ચર્સ છે, તો આ વખતે વિડીયોમાં હું ટ્રાય કરીશ તમને મારા બધા વેન્ચર્સ બતાવું. ઇન્વેસ્ટમેન્ટ ગોવામાં કરવું હોય તો શું ફાયદો છે, અને નોર્મલી બી ઇન્વેસ્ટમેન્ટ બિઝનેસમાં કરવું હોય તો કેવી રીતના કરી શકાય, એ બધું જ ટ્રાય કરશું આપણે નવું નવું લાવવાનું. તો જોઈએ, ચલો મજા આવશે આ વખતે. આવી ગયા લોન્ચમાં. આમાં કોકોકોલા અને સ્પ્રાઇટ અનલિમિટેડ ફ્રી છે. પછી આ છે કોલીફ્લાવર સૂપ, ઓરેન્જ જ્યુસ, ચિકન સેન્ડવિચ, નોન વેજીટેરિયન કાઉન્ટર છે, હરી મુગરાઈ મસાલા, વેલજી સ્ટન, ઓરિયો એક્ઝિસ્ટ્રિક. આ વેજ છે, વેજ આ બિરયાની વેજ છે. પછી છે બેસી બિલ બટ અને રાજસ્થાની ખીચડી. આ રાજસ્થાની ખીચડી છે, અને આ બી કંઈક રાજસ્થાની આઈટમ છે. સરસોં દા શાક ને મક્કે કી રોટી છે. સરસોં દા શાક, ચીઝી દમ આલુ, આ ચીઝી દમ આલુ છે, દાલ એન્ડ બિરયાની. અને ત્યાં છે અનલિમિટેડ કોફી, ટી. અહીંયા છે કર્ડ સલાડ એન્ડ ફ્રૂટ્સ અને ગુલાબજાંબુ. અને આ છે લાઉન્જ. અને આપણે એક આ રહી છે સ્પાઈસી. हमने ले लिया है कहीं पर भी हो आप पानी पूरी तो खा ही सकते हो. દેખો ફ્લાઇટ જસ્ટ અભી આઈ હૈ, હમારી ફ્લાઇટ આજે એક ઘંટા લેટ હૈ. લાઉન્જ પછી આપણે નીકળી ગયા છીએ આપણા ગેટ, બોર્ડિંગ ગેટ પર. અને જે મુંબઈના ડોમેસ્ટિક એરપોર્ટ પર ફ્લાય કરતા હોય ને, એના માટે ખાસ આ છે ને સાયલેન્ટ એરપોર્ટ છે. તો અહીંયા ગેટ ચેન્જ થઈ જાય ને, તો એ તમને ટીવીના સ્ક્રીન પર જોવું પડશે, અને થઈ શકે તો ટાઈમ પર તમે આ ગેટ પર પહોંચી જવું. અધરવાઇઝ આ ટીવીનું સ્ક્રીન દેખાય છે ને, એમાં ચેક કરી લેવું નીકળવા પહેલાં. અહીંયા ક્યારે બી ગેટ ચેન્જ થઈ જશે તમને ખબર નહીં પડે, તમારી ફ્લાઇટ આગળ ડિલે કાંઈ પણ છે એ તમારે ગેટ પર યા તો ટીવીમાં જોઈને જ ખબર પડશે, કારણ કે આ સાયલેન્ટ એરપોર્ટ છે. તો આ ખાસ ધ્યાન રાખવું, ઘણા એરપોર્ટ સાયલેન્ટ એરપોર્ટ હોય છે, તો આ બોમ્બેનું ડોમેસ્ટિક એરપોર્ટ સાયલેન્ટ એરપોર્ટ છે. ચલો હવે આગળ જઈએ આપણા ગેટ સુધી, અને પછી ફ્લાઇટ જોઈએ અક્ષા એર કેવી છે. અમારી ફ્લાઇટ લગ ચૂકી હૈ, યે દેખ રહે ગોવા મોપા એરપોર્ટ. બોર્ડ કરે હમ ફ્લાઇટ, ઓર એસે ફ્રેન્ડ હૈ ના જો ફોન પે લગ રહે, વૈસે કો નહીં લેકે જાને ગા, ઉસકો ફેંક દેને ગા, ક્યુંકિ યે જબ સે આઈ તબ સે સિર્ફ ફોન પે હૈ. બીકોઝ આઈ હેવ ટુ ડુ લોટ્સ ઓફ વર્ક, આઈ હેવ અ વેડિંગ્સ ગોઈંગ, તો ઇસલિયે બોસ કે સાથ કભી નહીં જાને કા. આઈ હેવ ટુ ડુ માય રેસ્ટોરન્ટ વર્ક, આઈ નીડ ટુ ડુ સો મેની થિંગ્સ, એન્ડ ધીસ બ્લોગર્સ દે જસ્ટ હેવ ટુ ટેક આઉટ ધ વિડીયોઝ એન્ડ જસ્ટ ગો એન્ડ જસ્ટ એન્જોય એન્ડ પાર્ટી વિથ એવરીબડી, ધેટ્સ હાઉ ધ વર્ક ડઝન્ટ હેપન ટુ અસ. હા ઓકે, સેલ્સ કાર્ડ બીચ મે
से ये बिजनेस क्लास है। हमने उसको बिजनेस क्लास का बोला बट ये वो फुल है बोल रहा था बिजनेस क्लास। तो ये कुछ लुक है अक्षा का। विचारे और सर कप्तान आदित्य राव है। कैबिन में मैं और मेरे साथ स्वाति सूर्यांश। किसी भी सहायता के लिए आप हमारे कॉल से संपर्क कर सकते हैं। फ्लाइट में क्या क्या दिया गया है? चार्जर दिया गया है, ट्रे दिया है, मेनू कार्ड दिया है, कुछ खाना है तो पेड ऑर्डर। क्या क्या मिलता है? पौवा, ये क्या है? अच्छा अच्छा, ये क्या है? केक। बर्थडे होगा तो केक चाहिए ना। 750 रुपीस, बहुत सस्ता है यार, पूरा मेनू बहुत सस्ता है। देखो सीलिंग नहीं दिख रहा है मेरे को, ये इतना अच्छा कार्टून नेटवर्क मेरे सामने चल रहा है, वो पहले देखो ना इतनी लाइट। फाइनली हमें पहुंची गया छे मोपा एयरपोर्ट एंड आई एम एक्साइटेड के हुआ से मोपा एयरपोर्ट। सात बज गए अभी अपने को मोपा एयरपोर्ट, इतना अच्छा नाइट व्यू मिलेगा। डे व्यू तो सारे यूट्यूबर्स का मिल गया। इंटरनेशनल एयरपोर्ट है ना ये, इधर इंटरनेशनल फ्लाइट चालू होने वाले। देख अपने लिए रेड कारपेट रेडी है, नाइस, बहुत बड़ा है। बहुत मस्त एयरपोर्ट है मोपा एयरपोर्ट। सी गोवा, अभी चालू हुआ। वाओ कितना बढ़िया ब्यूटीफुल है, और सबसे अच्छा वो स्टारबक्स है, ये कॉफी लवर्स के लिए स्टारबक्स है। सी इंटीरियर, ये गोवा का इंटरनेशनल एयरपोर्ट है एंड अभी थोड़े दिन पहले ही चालू हुआ है। आप सामने स्टारबक्स देख सकते हो, वो है स्टारबक्स। यस आई होप जो डांबोली ये एयरपोर्ट में बैग जल्दी आ जाए, सबसे अच्छी बात वही होगी। ये देखो हर एक बेल्ट के पास ऐसे ट्रॉली रखी हुई है फिलहाल के लिए। देखो आप उधर भी देख सकते हो नए नया एयरपोर्ट, नई नई फैसिलिटीज फिलहाल के लिए, एंजॉय कर लो। लाइफ में फर्स्ट टाइम हमारा लगेज विद इन अ 2 मिनट्स में आ गया है ना, ये एक चीज़ बहुत ही अच्छी है ये एयरपोर्ट पे। डेबोलियम में तो हम 1 घंटा रुकते थे, यहाँ पर विद इन अ 2 मिनट्स बैग्स तो मिल गई, अभी एक ही बैग बाकी है। हमारा और एक बैग आ गया, फाइनली हमारे सारे बैग्स आ गए। मुझे एक क्वेश्चन पूछना है शीतल,
मेरे इतने दो भरे बैग है पाँच दिन के लिए, तेरा ये चिंटू सा बैग है जो मुझे दो दिन का भी नहीं लगता है, तो इसमें भरा क्या है वो मुझे डेफिनेटली एक वीडियो में चाहिए कि इतने छोटे बैग में तू पाँच दिन के लिए क्या कर रही है। ठीक है चलेगा, आज हम बैग खोल के दिखाएंगे। तो फिर ये फोटोशूट इंस्टाग्राम और उसके लिए रखा है, एंड सामने स्टारबक्स है, यहाँ वॉशरूम है, वहाँ क्रॉक्स के चप्पल भी। तो फिलहाल तो अभी यहाँ पर क्रॉक्स एंड स्टारबक्स ही है, और स्टारबक्स लवर के लिए तो बढ़िया है भाई जलसा। और ये जस्ट अभी चालू हुआ है, बहुत कम दिन हुआ है, 10-15 दिन हुए, और वहाँ से बाहर जाके टैक्सी मिलेगी, तो देखते हैं दाबोलीम जैसे बाहर टैक्सी स्टैंड है क्या है, देखते हैं। अभी हम आ गए वॉशरूम, ये है टैक्सी स्टैंड, चलो देखते हैं कहाँ शटल। सी यहाँ बस का टाइमिंग भी लिखा हुआ है, ये आपको ये मापसा भी जाती है 150 रुपीस मापसा है, कलंगुट 200 रुपया, पंजी मारगाओ। तो आप ये बस भी ले सकते हो यहाँ से, नंबर भी है। तो ये बहुत बढ़िया प्लेस है, पूरा इतना बड़ा बनाया है ना, मतलब बहुत ही शानदार एयरपोर्ट है। और हमको हेल्प की है इन्होंने, इनका नाम है गोवा माइल्स, यहाँ पर आओ तभी गोवा माइल्स डाउनलोड करो, और कुछ भी हेल्प रहेगी काउंटर पे मिल जाएंगे। आपका नाम? लोकेश। लोकेश थैंक यू सो मच, आपने हमें हेल्प किया। फुल गोवा लुक, और वो देखो अपना इंडिया का झंडा, कितना बड़ा झंडा, मस्त मस्त माहौल है, रात का माहौल है। और ये सामने बसेस भी है, जो मैंने 150 रुपीस दिखाया था ना, वो बसेस यहाँ से ही मिलती है, तो बहुत इजी वे हो जाएगा वो, आपकी गोवा माइल्स वहाँ पर मिलेगी। तो आने से पहले गोवा माइल्स ज़रूर डाउनलोड कर लेना ऐप। हाउ मच रेंटेड गाड़ी वाज चार्जिंग? 7,500 मेरे को बोला। और उधर 7,500 एक दिन का? नहीं नहीं 20 तारीख 2 बजे तक का। अरे दैट्स व्हाट आई एम थिंकिंग, व्हाट आर यू टॉकिंग, पर डे का मैं देखो पूछ रही हूँ। वो नहीं पता है, 7,500 20 तारीख तक। बेबी हमेशा पर डे का पूछूंगा। पर डे 1,500। पर अभी तो गोवा में कम है ना प्राइस, बाइक के भी कम हो गए, गाड़ी के भी कम हो गए। तेरे को अंजुना में तो 1,000 रुपए का मिल रहा है, आराम से मिल रहा है। ब्रेंड। अच्छा। ये अच्छा जैसे बॉम्बे में तुम्हारी जबान से ये सुनना अच्छा लगा कि ब्रांड है, ये पहले कोई नहीं बोल रहा था। और जैसे बॉम्बे में ओला उबर चल रहा है, अभी फिलहाल गोवा में गोवा माइल्स जोरों शोरों से चल रहा है, तो नॉर्थ गोवा में आप आ रहे हो तो गोवा माइल्स डाउनलोड कर लो, पहले जैसा कुछ भी नहीं रहा और आराम से आप कैब बुक कर सकते हो। ये है गोवा इंटरनेशनल एयरपोर्ट, फाइनली गोवा में। और भी ऐसे वाले 3 टर्मिनल।
समझ नहीं आ रहा है, बाद में मेरे को उत्तर से समझ। हाँ ये कितना है नॉर्थ गोवा, मतलब यहाँ से किसी को कलंगूट इधर जाने सबसे कम है, कलंगूट बागा जाना है तो कितना पड़ेगा किलोमीटर? 30 किलोमीटर। ओके। और वहाँ से आता है तो 42-45, मतलब 15 किलोमीटर सीधे सीधे बच जाता है, पैसा और टाइम दोनों बच जाता है। नजदीक कौन सा है? और जी पे नजदीक ही पड़ेगा ना उसको जाने का। नहीं, ये एयरपोर्ट से अभी सबसे मापसा, सबसे नजदीक मापसा आ जाता है, बाद में तुम्हारा ये सब कलंगूट बागा ये सब। इवेंट में कॉल बैक करती हूँ मैं। ठीक है। और अरम्बुल भी नजदीक पड़ रहेगा ना मैडम? अरम्बुल भी नजदीक, 30 किलोमीटर में आता है सब सब कौन सा बीच पे जो। अच्छा, तो नॉर्थ गोवा मतलब तुम 30 किलोमीटर पकड़ लो और वो 45 पकड़ लो, तो 15 किलोमीटर सीधे सीधे आपके बच गए, टाइम बच गया, टाइम बच गया, पैसा बच गया, सब कुछ। और नाइट चार्जेस इधर कैसा है? इवेंट में मैं कॉल बैक करती हूं, तो जो अभी जो चार्जेस हम लोग भर रहे हैं उससे 30% एक्स्ट्रा। कितने बजे के बाद? 10:30 बजे। 10:30 बजे के बाद? ओके, ठीक है। 10:45 को एयरपोर्ट पे, 10:30 को। अच्छा, यहाँ एयरपोर्ट पे 10:30 नाइट चार्जेस चालू हो जाते हैं। चल के जा रहे लोग एयरपोर्ट। सीरियसली? हाँ। सो मच वेलकम। और तेरा जय भानुशाली को भी हम मैसेज पहुँचा देंगे कि नेक्स्ट टाइम तेरे को मिले और फोटो खिंचवाए। और तेरा नंबर बोल दे एक बार। 777-687-4785। ओके, ठीक है। किसी को भी अगर आना रहेगा तो आपको कॉल करेंगे। okay, तो आप एयरपोर्ट से पिकअप कर लोगे? श्योर। यस, थैंक यू सो मच।